नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नवीन ग्रेवाल। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में। ड्राई कफ आजकल बहुत कॉमन हो गया है, स्पेशली बच्चों में, और इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे फ्लू, एलर्जिक और लैरेंजाइटिस और एसिड रिफ्लक्स। ड्राई कफ बेसिकली बच्चों में ज़्यादा मिलता है और ये नाइट में ज़्यादा होता है। बच्चा कफ करते करते उठ भी जाता है। तो होम्योपैथी की 2 दवाएं हैं जो ड्राई कफ में काफ़ी अच्छा काम करती है। एक दवा का नाम है एकोनाइट 30 और दूसरी दवा का नाम है रूमैक्स 30। दोनों दवा आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार बच्चे को दीजिए। ड्राई कफ में काफ़ी अच्छा आराम आएगा। धन्यवाद।